पीना पीना नींबू पानी पीना ठंडा ठंडा पीना बाबूरी पिचनारी पीना पीना नींबू पानी पीना ठंडा ठंडा पीना। कहाँ से लोग सासाराम से? हम लोग छत्तीसगढ़ से हैं। छत्तीसगढ़ में? नींबू पानी पीने आए हैं। नींबू पानी बहुत तो गा रहा है। कल आया था महाराष्ट्र से, बोल रहा है कि अरे भैया हम आपको देखना है, टुकड़ा भाई थोड़ी छत्तीसगढ़ आपको देखने के लिए आए भैया, लेमन टी भैया काम करके। अरे भैया वही तो मेरा गाना भी निकाल दिया लोग अपने से आए भैया आपको देखने। छत्तीसगढ़ MP। ठीक है भैया, ये लोग आ रहे हैं तो आ रहे हैं।